बाकी है। रूम अरेंज करना है, पौधों में पानी डालना है, तैयार होना है। इतनी इचिंग क्यों हो रही है? इसीलिए कहता हूँ रोज नहाया करो। रोज साबुन लगा लगा कर नहाता हूँ। अब जल्दी नहाने जाओ, बाकी के काम मैं यूं ही निपटाता हूँ। बजरंगी, नहाने के बाद तो और भी इचिंग होने लगी। लगता है तुम्हें ठीक से नहलाना पड़ेगा। ये लो। बजरंगी, ये क्या कर रहे हो? पाइप उड़ रहा है। ये क्या कर रहे हो? कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये पेड़ों के पत्ते मुरझा कैसे गए? गंदा पानी। ये पानी तो बहुत गंदा है। घर में तो रोज यही पानी आता है। इसकी शिकायत तुरंत म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में करते हैं। चलो। तुम्हें गाड़ी को साफ करने को कहा था या गाड़ी गंदी करने को? सर, वो पानी तुम्हारे बस का नहीं है। लाओ, वो मुझे दो। हाँ? ये क्या है? सर, वही तो बोल रहा था, पानी ही गंदा आ रहा है। मेरा बच्चा। डॉक्टर कह रहे हैं कि पानी के वजह से सब बीमार पड़ रहे हैं। पूरे फणीपुरा में गंदा पानी आ रहा है। हमारे नलों में बहुत गंदा पानी आ रहा है। लेकिन हमने वाटर फिल्टर्स तो पिछले हफ्ते ही बदलवाए थे। अंकुश, पानी इतना ज्यादा पोल्यूटेड है कि फिल्टर्स भी क्लीन नहीं कर पा रहे हैं। अरे, ये पेपर हवा में कैसे उड़ रहा है? हवा बहुत तेज है ना? अंकल, इस पानी से तो हम सब बीमार पड़ जाएंगे। चिंता मत करिए, मैं आज ही इसकी जांच करवाता हूँ। हाँ, ये क्या है बजरंगी? ये वाटर पोल्यूशन मीटर है। चलो देखते हैं। ये पानी का पोल्यूशन लेवल तो डेंजर मार्क से भी ऊपर है। इतना गंदा पानी। हाँ, आओ आगे चेक करते हैं। बजरंगी, यहाँ तो पोल्यूशन लेवल और ज्यादा है। हाँ, आओ अब चलकर नदी में चेक करते हैं। यहाँ पर लेवल ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पे पोल्यूशन लेवल तो सबसे डेंजरस लेवल पे है। हाँ बजरंगी, यहाँ का पूरा पानी भी काला है। जरूर यही कुछ गड़बड़ है। अंदर जाके देखना पड़ेगा। मैं भी आता हूँ। इतने गंदे पानी में हम बिना सेफ्टी के नहीं जा सकते। लो, इसे पहन लो। मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है बजरंगी। अरे, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? हम अब यहाँ नहीं रह सकते। पानी बहुत ही गंदा हो गया है। यहाँ हमारा दम घुट रहा है।
कारण। ये तो किसी फैक्ट्री का ड्रेन पाइप लगता है। चलो ऊपर जाके देखते हैं ये पाइप कहाँ से आ रहा है। अंकुश, यहाँ तो कुछ नहीं है। हाँ? हाँ? मशीन चलने की आवाजें। हम इस लोकेशन पर है, मगर मैप में तो यहाँ कोई फैक्ट्री नहीं है। दिखाई कैसे देगी? वो तो जमीन के अंदर है। अब क्या करें? आओ मेरे साथ। वो देखो, इसी पाइप के जरिए हम वहाँ जाते हैं। मुझे डर लग रहा है। तुम डरो मत अंकुश, मैं हूँ ना, तुम बस मेरे साथ आओ। वो देखो, ये तो अंडरग्राउंड फैक्ट्री लग रही है। अंकुश, तुम जल्दी से हैप्पी अंकल को फैक्ट्री की लोकेशन भेज दो। मुझे आज रात तक केमिकल्स के पूरे 300 ड्रम्स तैयार चाहिए, क्या समझे? ओके बॉस। ओहो, मतलब ये तोता अंकल का है। अंकुश, तोता अंकल ने तो केमिकल की पूरी फैक्ट्री लगा रखी है। बजरंगी आइडिया। नहीं, अरे ये कौन हो तुम लोग? हम लोग पानी के भूत हैं। पानी के भूत, और तुम्हें पानी पल्यूट करने की सजा देने आए हैं। बॉस, मैंने बोला था ना, पानी को इतना गंदा मत करो, मत करो, मत करो। देखो भूत निकल आया ना। भागो! चुप करो, भूत भूत कुछ नहीं होता। चलो पकड़ो इन्हें। अरे बॉस, क्या कर रहे हो? अरे तुम लोग किसी काम के नहीं हो। अरे ये क्या है? भूत! बचाओ, बचाओ! तू जा। नहीं, तू जा। कोई बात नहीं, तुम लोग नहीं आते तो हम ही आ जाते हैं। नहीं नहीं, मैं आता हूँ। भूत जी, हमने कुछ नहीं किया, ये सब बॉस की गलती है। 1 3। हाँ हाँ, पकड़ रहा हूँ, पकड़ रहा हूँ। पकड़ लिया। अरे ये क्या? अरे वाह, क्या हवा है। अरे अच्छा, ये लो, ये लो, ये भी लो। अरे रिटर्न गिफ्ट। नहीं नहीं नहीं, अरे ये चल भाग निकल। क्या? संभल के चल। अरे इधर भी से, अरे इधर से भी, इधर भी। किधर जाए तो जाएगा। अरे लगी। एक मिनट, टाइम प्लीज। ओ जी, रुको। ओ लो जी, पहुंच गए जी। ओ यार, अंकुश ने तो लोकेशन यहीं की भेजी थी, मगर यहाँ तो कुछ भी नहीं है। मुझे माफ कर दो, मैं ये फैक्ट्री बंद कर दूंगा। हाँ, हमेशा के लिए बंद कर दूंगा।
ओ यार, ओ ये क्या जमीन के अंदर भी लोग रहते हैं? ओ ये तो तोता राम जैसा लग रहा है। हैप्पी अंकल, ये तोता अंकल ही है। ओए अंकुश, तुम? हाँ अंकल, यही वो सीक्रेट फैक्ट्री है जिसके कारण पूरा फनीपुरा का पानी पोल्यूटेड हो गया है। ओए तोताराम, तुमने तो बहुत तरक्की कर ली यार। जमीन के नीचे सीक्रेट फैक्ट्री लगा दी। ओए गिरफ्तार कर लो यानू। हैप्पी अंकल, इसी बात पे एक सेल्फी हो जाए। और ऊपर। बड़ा मजा आ रहा है। बादल, लगता है फनीपुरा में बारिश होने वाली है। हमें बारिश आने से पहले घर पहुंचना चाहिए। ये बादल नहीं, पक्षी है। इतने सारे पक्षी। अरे क्या हो रहा है? अरे हाँ, सब जगह पक्षी पक्षी। ये कैसी बारिश है? हाँ? पंछियों ने हमारा घर भी गंदा कर दिया। चिंता मत करो अंकुश, हम इसे भी साफ कर देंगे। ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। हाँ? मुझे नहीं लगता आप सफाई कर पाएंगे। हम मिलकर करेंगे पापा। हो गया पापा। पापा कहाँ गए? पापा, मैं भी ऊपर आ जाऊं? नहीं नहीं, तुम नीचे रहो। थैंक यू अंकुश। छत की सफाई पानी से करनी थी, कपड़ों से नहीं। मणिपुरा में आई पक्षियों की बाढ़। हर तरफ पक्षी ही पक्षी दिख रहे हैं। सड़कों के किनारे कार, बस, स्ट्रीट लाइट्स, दुकान, मकान, खिड़की, दरवाजे, छज्जे और छत, हर जगह पक्षी ही पक्षी। इतने पक्षी आए कहाँ से? ये चिड़िया पहाड़ के पक्षी है। तो ये वापस वहाँ क्यों नहीं जा रहे? पता करना पड़ेगा। अरे शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। तुम पहाड़ी जंगल में रहने वाले पक्षी हो, तो यहाँ किस वजह से इतने तादाद में आए हो? क्या बताए बजरंगी, हमारा घर तो बर्बाद हो गया। जिस जंगल में हमारे घर थे, वही जंगल कुछ इंसान काट रहे हैं। पूरा जंगल बर्बाद कर दिया। ना रहा जंगल, ना रहा हमारा घर। क्या जंगल काट रहे हैं? चिंता मत करो पंछियों, मैं जंगल को बर्बाद नहीं होने दूंगा। एक छाता दे दो भाई। फिर अब क्या करेंगे बजरंगी? मुझे जाके देखना होगा कि वो लोग कौन हैं जो जंगल को काट रहे हैं। तो मैं भी तुम्हारे साथ आता हूँ बजरंगी। तो चलो। अंकुश ने छाता नहीं लिया है, फिर भी इस पर बारिश नहीं गिर रही। सब लोग उस दुकान पर बिजी है, तुम मुझे उड़ा कर ले चलो। अंकुश तो उड़ने लगा। हाँ?
अंकुश वो देखो वहाँ। बजरंगी, पेड़ों को काटकर ये पूरा जंगल ही बर्बाद कर रहे हैं। हमें कुछ तो करना होगा। एक बजरंगी आइडिया है। रुक जाओ, पेड़ काटना बंद करो, जंगल बर्बाद मत करो। कौन है ये बच्चा? इसको पकड़ लो, ये जाने ना पाए। हाँ? देख क्या रहे हो? पकड़ लो इसे। वहीं रुक जाओ। हाँ? हाँ? पकड़ के मारो इसे, छोड़ना मत। हरा सिंह, जल्दी आओ। अब नहीं छोड़ूंगा तुम्हें। भागते कहाँ हो? नहीं। हाँ? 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 ये क्या हो गया? ये हाँ? हाँ? बजरंगी, वो देखो। हाँ? देखो, काम ठीक से होना चाहिए। डिलीवरी एकदम टाइम पर करनी है। ओके बॉस। हैं? तोता अंकल ने पेड़ कटवाए हैं। हैप्पी अंकल को फोन करो। याद रहे, किसी को खबर नहीं होनी चाहिए। हाँ? जी बॉस। ये तो जाने लगे बजरंगी, इन्हें रोको। अरे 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 अरे, ये क्या हो रहा है? बचाओ बचाओ बचाओ। बच गया। अरे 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 अरे, ये तो मेरे पीछे ही पड़ गया। बचाओ बचाओ बचाओ। कितना आगे आएगा? बचाओ! मैं बॉस को बचाऊंगा। अरे नहीं, बॉस को मैं बचाऊंगा। नहीं, मैं बचाऊंगा। अरे नहीं, मैं बचाऊंगा। नहीं, मैं अरे बचाऊंगा। कब तक तो कोई तो बचाओ! अरे भागो! बोट चालू करो! जी बॉस, अभी करते। हाँ? सॉरी बॉस, स्टीयरिंग हाथ में आ गई। अरे अरे क्या हो रहा है?
ये क्या हो जोर से तैरो, जान बचानी है तो जोर से तैरो। बच गए। अरे नहीं। पेड़ काटने वाले के साथ इंस्पेक्टर हैप्पी सिंह क्या सलूक करता है तुम्हें पता है? अब पता चलेगा। ओए पकड़ लो इन्हें। थैंक यू सो मच अंकुश। क्या हुआ अंकुश? लेकिन बर्ड्स की प्रॉब्लम तो सॉल्व हुई नहीं। उसका सलूशन है मेरे पास। सेल्फी विद बजरंगी, सेल्फी विद बजरंगी। ये जंगल बिल्कुल चिड़िया पहाड़ के जैसे हैं। तुम सब यही रहो। हम चिड़िया पहाड़ में दोबारा पेड़ लगाएंगे, फिर तुम सब दोबारा वहाँ रह सकोगे। एक सेल्फी हो जाए